अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, खांसी के हवाले से एक बेहतरीन टोटका। अगर आपकी खांसी ना रुक रही हो तो ये टोटका आप जरूर आजमाइएगा। आपने करना क्या है, 2 सेब के छिलकों को 1.5 कप पानी में इतना आपने पकाना है कि आधा कप पानी का रह जाए। इसमें 1 चम्मच शहद मिक्स करके पी लें। इतना गर्म पिए जो पिया जा सके, यानी कि नीम गर्म। 3 दिन तक आपने मुख्तलिफ टाइम पीना है या एक टाइम में भी पी सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आपको खांसी से अफाका होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें।